तस्य गाढपदयां मायो भूरे कुर्बान्ता। सभी से निवेदन एक जगह बैठ करके देखें सुबह। कोई जगह में इस शुभ उत्सव में हम लोग सबसे पहले दीप प्रज्वलन करेंगे। तिवारी जी, रोहन और सांझ दिवारमा जी को आमंत्रित करती हूँ दीप को प्रज्वलन। स्वाहा अग्निर्पर्चो ज्योतिर्पर्चः स्वाहा सूर्यो पर्चो ज्योतिर्पर्चः स्वाहा है पनीर व्याकरण भी पूरा कंठ है। आमकोश भी अलग कंठ है। पुरस्कार पाए हैं, पिछले हफ्ते भगवद गीता का पुरस्कार भी पाए हैं।
कुछ नहीं क्या जिंदगी है ठोकरों को मार दो, मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, ये झाके आसमान में दहाड़ दो। अपना नाम और परिचय। मेरा नाम विकास सारस्वत है। मैं स्तंभकार हूँ स्वराज्य पत्रिका और दैनिक जागरण के लिए। इंडिक एकेडमी एक संस्था है, उससे भी मैं संबद्ध हूँ। इस कार्यक्रम में क्या भूमिका आपकी है, इसके बारे में बताएं। इस कार्यक्रम में मुझे लूसी जी ने, दीदी दिव्य प्रभा जी ने आमंत्रित किया है और आज सुबह रुद्राभिषेक कार्यक्रम था, उसमें मुझे सहभागिता करने का अवसर मिला। मैं आपके लिए आपका कृतज्ञ हूँ, आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ इसके लिए। तो किस तरीके से बटुआ कार्यक्रम यहाँ होना है, लगभग कितने बटुक रहेंगे और किस तरीके से अपनी प्रस्तुति देंगे कि काशी की जनता में इसका संदेश जाए। जी, तो मुझे बताया जा रहा है कि लगभग 500 बच्चे, 500 बटुक इस कार्यक्रम में अपनी सहभागिता देंगे और ये बच्चे बड़े ही मतलब इनका जो सामाजिक परिवेश है, जिस सामाजिक परिवेश से ये बच्चे आते हैं, वो बड़ी रोचक बात है कि ऐसे परिवारों से, बहुत ही निर्धन परिवार हैं जिनके पास आजीविका के साधन भी नहीं है, उस प्रकार के भी परिवार हैं, जिनके घरों में अन्य तरह की समस्याएं, उस प्रकार के परिवारों से बच्चे आ रहे हैं। और आज धर्म को पकड़कर ये बच्चे धर्म की लौ जगाते हुए चंद्रमौली चैरिटेबल ट्रस्ट दीदी के माध्यम से इतना बड़ा कार्यक्रम कर रहे हैं। ये हम सब लोगों के लिए गौरव की बात है। हमको सबको इसके ऊपर बहुत फक्र होना चाहिए। उसका प्रचार प्रसार, उसको आगे बढ़ाने के लिए नित्य योग साधना, अध्ययन की साधना, ज्ञान अर्जन का कार्य कर रहे हमारे बटुकजन भाइयों बहनों। योग भारतीय संस्कृति का विश्व को एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र भाई मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद वैश्विक स्तर पर भी हमारे योग का, जो हमारे सांस्कृतिक पक्ष का एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण तत्व है, उसको पूरे विश्व ने माना और पूरे विश्व ने आत्मसात किया। और आपने देखा होगा कितनी भीषण महामारी कोरोना जब आई, उस कोरोना में योग की एक अलग ही भूमिका कोरोना से रक्षण में, उससे बचाव में और पोस्ट कोरोना जो इफेक्ट है, उस पोस्ट कोरोना इफेक्ट में भी पूरे विश्व को योग कोरोना के सभी दुष्प्रभावों से बचाने का काम कर रहा है। हम पूरे विश्व में योग दिवस भी मनाते हैं। हर विश्व के हर देश में योग के अलग अलग प्रकल्प भी चलते हैं और आदरणीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर विश्व ने विश्व योग दिवस की घोषणा भी की। यहाँ पर इस संस्थान में मुझे बारंबार आने का अवसर प्राप्त होता है और आने का मन भी करता है। आदरणीय लूसी जी हैं, एक अनुकरणीय प्रकल्प इनके द्वारा प्रारंभ किया गया और जो चलाया जा रहा है। हम चर्चा करते हैं, हम बाहर भी रहते हैं, लखनऊ रहें, दिल्ली रहें, कोई विशिष्ट लोग हों, उससे इस प्रकल्प की चर्चा करते हैं। यहाँ के योग, यहाँ के जो संस्कृत अध्ययन की परंपरा है। मैं एक बार अभी कुछ दिन पहले ही, देवात्मा जी को याद होगा, एक बार शास्त्रार्थ का कार्यक्रम यहाँ आयोजन किया गया था